कि मैं काला करके मजा कर रहा मारा काहे बे, टाइम ही तो पूछ रहे थे। क्या हुआ भाई? दरअसल हम जब भी हिचकी ले रहे हैं, अच्छा, कौवे का आवाज आ रहा है भाई। क्या खाए थे? Well, I had a lunch। ए भाई, क्या बोल रहे हैं आई हेड? दरअसल हम 5 रुपए वाला चिकन बिरयानी खाए थे। 5 रुपए वाला चिकन बिरयानी? भैया वो कौवा बिरयानी है। अब खाइएगा कौवा बिरयानी तो मोहम्मद रफी जैसा आवाज थोड़ा ही आएगा। कौवा बिरयानी? देखिए, हाँ। यही है दिल्ली की मशहूर नदी, हाँ। जिसे लोग छोटी गंगा कहते हैं। अच्छा, हाँ। यही है। हाँ, यही है। लेकिन हम तो पहली बार सुन रहे हैं भाई। और भैया जब दिल्ली में पहली बार आओगे तो पहली बार ही सुनोगे ना। अब देखो, इसमें नहाते ही हाँ। तुम्हारे सारे पाप धुल जाएंगे, और एक बार पाप धुल गया ना तो फिर तुम्हारा दोस्त भी तुम्हें मिल जाएगा। सच्ची? हाँ भाई, तो चलिए फिर, चलिए आइए। आइए। अच्छा एक बात कहें तुमसे, हाँ। बुरा नहीं मानना भाई। बिल्कुल नहीं। अरे इतना बड़ा नदी है, तुम बोल रहे छोटी गंगा। अरे यूपी में होती हाँ। तो पूरा इलाहाबाद पानी पीता। ए भैया, हाँ। एक काम करो, हाँ। जल्दी से तुम अपना कपड़ा उतारो और डुबकी लगा दो, नहीं तो राहु का काल चढ़ गया ना तो पाप नहीं धुल पाएगा। अरे भाई उतार रहे हैं यार, तुम तो ऐसे दौड़ा रहे हो जैसे साला तिहाड़ से भागे हम। हाँ?